कैसे हैं आप सब दोस्त। आज की वीडियो है यार कंस्ट्रक्शन कॉस्ट पे कि कंस्ट्रक्शन कॉस्ट जब आप अपना घर बनाना चाहें तो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट कितनी आती है। कुछ कमेंट्स लोगों के थे कि कंस्ट्रक्शन कॉस्ट कितनी आती है, तो मैंने सोचा इस पर एक वीडियो बना लें और आपके साथ शेयर करूंगा अपना एक्सपीरियंस कि कंस्ट्रक्शन कॉस्ट ये मेरा जो प्रोजेक्ट चल रहा है इसमें कितनी आ चुकी है। तो यार पहले तो एक टिप है आपके लिए कि आप जब भी अपना घर शुरू करना चाहें तो उसको दो हिस्सों में डिवाइड कर दें। एक ग्रे स्ट्रक्चर होता है, मेन फेज़ जो ग्रे स्ट्रक्चर होता है, दूसरा फेज़ होता है इसका फिनिशिंग का। तो ग्रे स्ट्रक्चर में जो मेन आइटम होते हैं वो होता है सीमेंट, रेत, बजरी, स्टील, ठीक है, और ब्रिक। ठीक है, ये 5 चीज़ें जो होती हैं ये मेन आइटम होते हैं जो ग्रे स्ट्रक्चर तक आप यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो उसमें आप देख सकते हैं कि मेरा घर जो है वो ग्रे स्ट्रक्चर तक कंप्लीट हो चुका है। तो ग्रे स्ट्रक्चर तक जो मेरी कंस्ट्रक्शन कॉस्ट हुई है, जिसमें आप कह सकते हैं कि जो इसका बिजली के पाइप होते हैं, सेंट्री के जो वर्क होता है, ठीक है, वो तकरीबन मुकम्मल हो चुका है। तो ग्रे स्ट्रक्चर में जो मेरी कॉस्ट आ चुकी है वो आ चुकी है 1200 पर स्क्वायर फिट। अगर आप अपने घर का एरिया निकालेंगे और एरिया निकाल के उसको आप 1200 के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपकी जो कंस्ट्रक्शन कास्ट होगी वो आपके पास आ जाएगी। मतलब आप 1200 के साथ उसको मल्टीप्लाई कर दें और कंस्ट्रक्शन कास्ट ग्रे स्ट्रक्चर तक आपके पास आ जाएगी। ठीक है, तो उसके बाद जो दूसरा फेज़ है उसमें फिनिशिंग आ जाती है कि आपके घर में जो आपने पेंट करना होता है, आपने सीलिंग करनी होती है, वुड वर्क होता है, एल्युमिनियम का वर्क होता है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो आ जाती हैं फिनिशिंग में, सीलिंग आ जाती है फिनिशिंग में। तो ये सारी चीज़ें फिनिशिंग में जो मैंने इसका रेट निकाला है वो निकाला है 1000 पर स्क्वायर फिट। तो 1200 पर स्क्वायर फिट तक जो ग्रे स्ट्रक्चर था वो निकाला है। आप देख सकते हैं इसकी टाइल आई पड़ी है, इसका सीलिंग का काम हो रहा है, वुड वर्क अभी हमने स्टार्ट करना है। तो वही सारा जो मैंने अपनी कंस्ट्रक्शन कॉस्ट ये निकाली है एक लाख वर्क की, जिसमें कि जो मैं तमाम चीज़ें आपको बता रहा हूँ इसमें लेबर कॉस्ट और मटेरियल कॉस्ट दोनों शामिल हैं। ठीक है, तो आप भी अगर अपने घर बनाना चाहें तो उसमें आप ये जो है 1 लाख वर्क हुआ है मेरा, जितना भी मैंने काम किया है 1 लाख में किया है, आप देख सकते हैं। ठीक है, इसलिए मैं साथ साथ आपको विजिट भी करवा रहा हूँ ताकि आप देख सकें। तो जितना भी इसमें काम हुआ है वो 1 लाख हुआ है। तो 1000 फिनिशिंग का, 1200 जो है वो ग्रे स्ट्रक्चर का, तो टोटल मिला के 2200 पर स्क्वायर फिट रेट निकलता है इसका फिनिशिंग तक का, जिसमें आप कह सकते हैं आपका घर हर तरह से मुकम्मल होगा। तो ये थी आज की वीडियो कि कंस्ट्रक्शन कॉस्ट पे थी। और एक और बताना चाहूँ कि अगर आपने ब्रिक्स वगैरह अगर आपका जो यहाँ पे लगाई है मैंने, वो तकरीबन आप कह सकते हैं कि 1 क्यूबिक फीट में 100 जो होती हैं, मतलब 1 क्यूबिक फुट में 13 ईंटें लगी हैं। ठीक है, तो मतलब आप 100 क्यूबिक फीट में आप कह सकते हैं कि आपकी 1300 ईंटें लगेंगी। ठीक है, तो इसी तरह दूसरे भी फार्मूले। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंचती रहें।